तो देखो ना, ये एक पत्ता है और इससे बनाएंगे हम एक पपोया। बचपन में बनाते थे। इसको ऐसे किया और इसको ऐसे किया, फिर ऐसे किया। अब इसको क्या करना है, ऐसे करना है आपको, और ऐसे करने में इसको मुंह पे ऐसे लगाओ। आवाज़ आ रही है ना, एक बार